हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सिमर और आपका स्वागत है मेरे चैनल में जिसका नाम है टेक बाय सिमर। तो दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक पढ़ा होगा आपने। आज हम करने जा रहे हैं गेमिंग पीसी बिल्ड अंडर 50K। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। Back from the dead. तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें हम प्रोसेसर यूज़ करने वाले हैं, उसका नाम है इंटेल Core i3 8 जनरेशन का है। ये 4 कोर 4 थ्रेड है। इसमें ये कॉफी लेक बेस्ड प्रोसेसर है दोस्तों। इसमें आपको इंटेल एचडी की 630 ग्राफिक्स मिल जाएंगी। 3.6 गीगाहर्ट्ज़ का बेस क्लॉक स्पीड मिल जाएगी दोस्तों। ये गेमिंग के हिसाब से बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। मैंने देखा इंटेल i3 का ये आपका ये कोर टू पार्ट्स अच्छा रहेगा। राइजन के प्रोसेसर अच्छा रहेगा। अगर आप इसको ओवरक्लॉक करते हो तो ठीक रहता है। ये इसका टेम्परेचर, राइजन वालों का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, वो हीटिंग इशू प्रोड्यूस करता है फिर। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें हमने यूज़ किया है। फिर मदरबोर्ड की बारी आ गई है। तो मदरबोर्ड में चूज़ किया दोस्तों हमने गीगाबाइट का S31। दोस्तों, मदरबोर्ड 8 जन इंटेल के प्रोसेसर सपोर्ट करता है। इसमें आपको LG 115 देखने को मिल जाएगा। 2 रैम के स्लॉट हैं, एक ग्राफिक्स कार्ड का स्लॉट है, PCI 3.0 स्लॉट। दोस्तों, आपको कॉस्ट करेगा 5000 रुपीज़ अमेज़ॉन पे। और मैं पहले ही कहता हूँ कि आप ऑफलाइन मार्केट में चूज़ करोगे तो आपको ऑफलाइन मार्केट जाओगे तो वहाँ पे 200-300 रुपये से 1000 रुपये तक का आपको डिस्काउंट मिल सकता है। इसलिए मैं प्रेफर करता हूँ ऑफलाइन मार्केट में जाओ। अगर आप बहुत ज़्यादा वहाँ पे नहीं हो लोकल मार्केट्स, तो आप यहीं से मंगाएं। फिर यहाँ मैं आपको लिंक्स प्रोवाइड कर दूँगा डिस्क्रिप्शन में। तो हमने फिर स्टोरेज में तो चूज़ किया। फिर हमने WD की ब्लू हार्ड ड्राइव 1 TB की 7200 RPM की है। ये आपको कॉस्ट करेगी 3500 रुपीज़। दोस्तों, गेमिंग के हिसाब से बहुत अच्छी हार्ड ड्राइव है। इसमें आपको 7200 RPM मिल जाती है। चलिए फिर अभी इसमें हम रैम की तरफ चलते हैं। सॉरी, रैम के लिए हम चूज़ किया कोर्सार की वेगनेंस 8GB DDR4 रैम है दोस्तों। 2400 मेगाहर्ट्ज़ रैम है। ये आपको गेमिंग के लिए बहुत अच्छी है। अगर आप फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं। फिर ये आपको कॉस्ट करेगी 5800 रुपीज़ ऑन अमेज़ॉन। मैं कहता हूँ पहले आप ऑफलाइन मार्केट जाइए, वहाँ आपको बहुत सस्ती मिलेगी। है अराउंड 550 100 मिलेगी आपको। ये 550-100 के अराउंड मिलेगी। दोस्तों, पावर सप्लाई की बात करें, जो मेन कंपोनेंट है जो एनर्जी पहुँचाएगा, एनर्जी समझते हो? हाई एनर्जी। हम इसमें एनर्जी में यूज़ करेंगे इसकी पावर सप्लाई में कोर्सर की VS450। दोस्तों, 450 वाट की पावर सप्लाई है। ये आपकी अच्छी सारी पावर रिक्वायरमेंट्स फुलफिल कर देगी आपकी मदरबोर्ड CPU की। इसमें अच्छे 450 वाट्स का आता है। ये पावर एफिशिएंट है। अब चलते हैं अपने कैबिनेट की तरफ। तो कैबिनेट को चूज़ किया है मैंने BBC का 8803 RGB गेमिंग कैबिनेट। दोस्तों, इसमें LED लाइट्स लगी आती हैं। इसमें फ़ैन के लिए 5 स्पेस रखे हैं, इसका फ़ैन लगा सकते हो। दोस्तों, इसमें ट्रांसपेरेंट लिड है ग्लास का। तो फिर ये आपको ब्लू कलर में मिलता है। दोस्तों, ये आपको कॉस्ट करेगा 2400 रुपीज़। दोस्तों, मैंने एक SSD भी चूज़ किया इस बिल्ड के लिए। SSD में मैंने चूज़ किया किंगस्टन की 400। दोस्तों, ये आपको 3600 रुपीज़ की पड़ेगी। 240 GB की है। ये आपके PC की परफॉर्मेंस को बूस्ट करेगी। इसमें आप बूट सिस्टम डाल सकते हैं अपना, विंडोज़ का हो गया और हो गए चीज़ होगी। इसमें आप ऑप्शन, आपको सिस्टम बूस्ट हो जाएगा आपका। दोस्तों, आखिरी चीज़ जो बहुत ज़्यादा मेन होती है PC बिल्ड के लिए गेमिंग वाले, चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ। वो ये है हमारा GTX 1050 Ti 4GB ओवरक्लॉक एडिशन ग्राफिक्स कार्ड। दोस्तों, यहाँ पर कॉस्ट करेगा 14,500 ऑन अमेज़ॉन। लोकल मार्केट जाइए 13,000 का पड़ेगा। चलिए फ्रेंड्स, ये आज का गेम वो क्या कहते हैं PC बिल्ड गेम प्ले बोल दिया, आदत है। PC बिल्ड था ये। दोस्तों, आपको आप कैलकुलेटर लेके बैठे होंगे तो आप कॉस्ट देखोगे इसकी हो चुकी है हमारी 47 to 48,000 रुपीज़ हो चुकी है। लोकल मार्केट जाएंगे 45,000 to 43,000 तक आपके लगेगी। तो मैं प्रेफर करूँगा लोकल मार्केट जाइए, वहाँ पे अच्छा पड़ेगा, आपको सस्ता मिलेगा माल। सो चलिए फ्रेंड्स, विदाउट फर्दर डिले मैं आपको बताया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए यारों। और गेमिंग PC बिल्ड, ग्राफिक्स कार्ड, अबाउट PC, अबाउट टेक, अबाउट गेमिंग, सबका लेके आता हूँ वीडियो में जल्दी जल्दी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। शुक्रिया।